ये हमारे पास मर्सिडीज आई थी E220 डीजल 4 सिलेंडर सिंगल टर्बो के साथ। आवाज़ आ रही थी जैसे कि पिस्टन ख़राब है, गड़ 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 की आवाज़ थी। तो क्या आवाज़ थी वो भी मैं आपको दिखाता हूँ अभी। लाइक कमेंट फॉलो ज़रूर कर लेना। तो भाई इसकी आवाज़ थी, इसे मैंने निकाल के सब नई लगा दिए। और आपके यहाँ क्या इसे क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना।